एनिमल किंगडम का इंट्रोडक्शन। सो बेसिकली एनिमल किंगडम के इंट्रोडक्शन में हम सबसे पहले बस इसका बेसिक बेसिक पार्ट जानेंगे कि बेसिक इसमें कौन कौन से फाइलम फॉल करते हैं। जैसे सबसे पहला फाइलम है उसका नाम है पॉरीफेरा। पॉरीफेरा को स्पॉन्जिस भी बोलते हैं इसको। सिलेंट्रेटा दूसरा फाइलम है। निडेरिया भी बोलते हैं क्योंकि इसमें न्यूडुलास सेल्स होती हैं। टीनोफोरा सी वॉलनट होता है इसके अंदर। प्लेटी हेलमिंथस को फ्लैट बॉम्ब बोलते हैं। एसके हेलमिंथस को राउंड बॉम्ब बोलते हैं। एनिलिडा को सेगमेंटेड बॉम्ब बोलते हैं। अर्थोपोडा को जॉइंटेड लेग्स, क्योंकि अर्थो का मतलब ही होता है जॉइंटेड, पोडा मींस लेग। एंड as we know this arthropoda is the largest phylum. Okay, arthropoda is the largest phylum. Second largest phylum is mollusca, we know. मोलस्का सॉफ्ट बॉडी एनिमल्स होते हैं। सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स को अपन मोलस्कन्स बोलते हैं। एकानोडर्मेटा दोज हु हैव स्पाइनी स्किन्स, स्पाइंस ऑन देयर स्किन। ओके, एंड लास्ट वन इज हेमिकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा हाफ कॉर्डेटा। आफ्टर दिस chordata will come. Chordata have their unique features. We will study this chapter animal kingdom in two parts: non-chordates and chordate. These are the part of non-chordates, and these are the name of the phylums which we are going to learn in another videos. I will make videos topic by topics, very short video and important key features with examples. Okay, thank you.